तो हेलो दोस्तों, देखिए ये नया वीडियो आया है। ये लोग ट्रैवल कर रहे हैं और वो भी ट्रेन पे यार, और इनको विंडो सीट मिल गई तो उनको इतनी खुशी हो रही है। सच में यार, विंडो सीट जिसको भी मिल जाती है इतना खुशी होती है, बहुत ज़्यादा। और आपको तो पता ही है। और देखो भाई को दिक्कत हो रही है तो उन्होंने बोला कि चिप्स के पैकेट को सिर के नीचे रख ले, क्यों वहाँ पे ट्रेन में पिल्लो तो मिलते नहीं हैं, तो उनको ऐसे ही काम चलाना पड़ रहा है। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को करना सब्सक्राइब, वीडियो को करना लाइक, और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए थैंक